याद रखना, जिस इंसान से आप सबसे ज्यादा मोह करोगे, सबसे ज्यादा दुख भी आपको उसी इंसान से मिलेगा। यदि कोई इंसान आपको एक ही सबक बार बार सिखाए, तो वो गलती उसकी नहीं, आपकी है। यहां कोई किसी का नहीं है, सबको मतलब की बीमारी है। मतलब से ही निभते हैं रिश्ते, और मतलब की ही रिश्तेदारी है। कुछ लोगों को छोड़ना इसीलिए भी जरूरी हो जाता है कि अगर आप उन्हें नहीं छोड़ेंगे तो वो आपको कहीं का नहीं छोड़ेंगे।